दोस्तों इसे नौकर को तो बम से उड़ा देना चाहिए। यह नौकर अपनी मालकिन को घर में अकेला पाकर उसके साथ गंदी हरकत करना चाहता था। इस नौकर ने कॉफी में बेहोशी की दवा मिलाकर उसकी मालकिन को दे दिया था, जिससे मालकिन बेहोश हो जाती है। जिसके बाद ये नौकर अपनी मालकिन के साथ गलत